हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। टेक हेल्थ में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जर्मन इलेक्ट्रॉनिक के मैकेनिकल वेंटिलेटर की केयरस्केप R860 यहाँ पे हमने लाया है। इसका रिव्यू करेंगे। सबसे पहले हम इसका कर देते हैं स्विच ऑन। इसकी बैक साइड जो है इसका पावर ऑन बटन है, हम इसको क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका मेन डिस्प्ले पे हम आगे हैं। ये अभी रनिंग हो रहा है, इसका विंडो रनिंग हो रहा है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद हमने जो है यहाँ पे आ जाना है। ये है स्टैंड बाई। यहाँ से हम इसकी जो है पेशेंट की सेटिंग सबसे पहले कर लेंगे। उसका नेम, एज, उसकी एज, यहाँ से पेशेंट की जो है वो अडल्ट, मेल, फीमेल सारी सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं। उसकी UHID, जेंडर सब कुछ सेट करके हमने फिक्स कर देना है। उसके बाद हमने कंफर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हम दोबारा स्टैंड बाई में आ गए। हम यहाँ से स्टार्ट वेंटिलेशन करेंगे। सबसे पहले हमने जाना है मूड्स पे। तो मूड्स पे जाने के लिए हमने कर देना है यहाँ पे मूड्स पे क्लिक। यहाँ पे आप देख सकते हो AC और वॉल्यूम कंट्रोल मूड यहाँ पे दिखाई दे रहा है लेफ़्ट हैंड साइड। ये हमने सेलेक्ट किया है। तो सबसे पहले हम इसकी FiO2 के बारे में बताएंगे। FiO2 यहाँ से हम इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। राइट हैंड साइड में एक बटन दिखाई दे रहा है, इसको रोटेट करने से हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम हमने बढ़ाया, उसके बाद रेस्पिरेटरी रेट, फिर पीप हम बढ़ाएंगे जैसे कि। तो ये सारी चीज़ें हम इसी एक बटन से हम घटा सकते हैं और उसको बढ़ा भी सकते हैं। ये मैकेनिकल वेंटिलेटर जो है पूरा इसकी टच स्क्रीन से काम करता है। इसके लेफ़्ट हैंड साइड हमने क्लिक किया मूड्स पे, तो यहाँ पे आ जाएंगे सारे मूड्स। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे PRVC, SIMV, PC, PRVC, वॉल्यूम कंट्रोल, तो ये सारे मूड्स यहाँ से आ जाएंगे हैं। इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो हमने जैसे किसी भी मूड्स की सेटिंग करनी है तो उस पे कर देना है। मूड्स पे पहले क्लिक, जैसे PRVC करा क्लिक हमने, तो उस पे कर देना है हमने कंफर्म। उसका जो FiO2 है अगर वो बढ़ानी है तो उस पे क्लिक करके आप यहाँ से कर सकते हो चेंज। जैसे कि हमने कोई और मूड उठाया, यहाँ से हमने जैसे PRVC को उठाया, अब इस पे इसकी सेटिंग को हमने चेंज करना है तो इसकी FiO2 को क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो हमने राइट हैंड साइड से इस बटन को जैसे गोल घुमा रहे हैं तो वहाँ पे FiO2 80, 100 ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी मूड हैं। इसमें नॉन इन्वेजिव मूड है, जैसे CPAP है। तो ये सारे मूड्स यहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हमने अभी NIV पे क्लिक करना है अगर, तो NIV पे जाएंगे हम, नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन। तो यहाँ से भी आपको इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। इसकी आगे से आप सेटिंग चेंज कर सकते हो पूरी। पेशेंट की डिज़ीज़, उसकी एज, उसकी हाइट, उसके वेट के हिसाब से आप इसका जो है पूरी वेंटिलेटर की सेटिंग कर रहे हो। तो सबसे पहले वेंटिलेटर को ऑपरेट करने के लिए आपके पास जो है वेंटिलेटर की नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद ही इसको ऑपरेट करना है। सबसे ऊपर आप देख सकते हो जैसे रेड कलर में ब्लिंक हो रही है लाइटिंग, और वहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है पेशेंट डिस्कनेक्टेड। अगर पेशेंट यहाँ पे अटैच नहीं है तो उस टाइम आपको ये ब्लिंकिंग करेगा। अगर कहीं से भी थोड़ा सर्किट में लीकेज हो रहा है, FiO2 में लीकेज हो रही है, तो ये जो है बीप करेगा, इसमें अलार्म बजेगा। तो उस टाइम आपने इसको ध्यान देना है। अगर ये रेड लाइट की अलार्म देता है, ऊपर रेड लाइट ब्लिंक हो रही है, तो उस टाइम काफ़ी ध्यान देना होता है कहीं पेशेंट से ये डिस्कनेक्टेड तो नहीं है, कहीं पेशेंट ज़्यादा क्रिटिकल तो नहीं है। तो उसके हिसाब से इस वेंटिलेटर की सेटिंग हमने चेंज कर देनी है। नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन के साथ हमने इसका CPAP का मोड्स भी है। CPAP मोड से भी हम इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस मैकेनिकल वेंटिलेटर में आपको मिल जाएंगी। इसके साथ ही जो है इस वेंटिलेटर के साथ जो है हमने पेशेंट को नेबुलाइज भी कर सकते हैं।
उसके लिए एक अलग सा पोर्ट दिया हुआ है, वहाँ पे हमने जो है नेबुलाइज़र मास्क कनेक्ट कर देना है। पेशेंट को इजीली हमने नेबुलाइजेशन भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो। हम आपके लिए ऐसी इम्पॉर्टेंट वीडियो और भी लेकर आते रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।